हेलो, माय नेम इज़ पीयूष। कार में अनइवन नॉइज़ मतलब रैटलिंग नॉइज़, इसका मैं आपको आज सॉल्यूशन बताऊंगा कैसे भी आप करके फ्री में भी और रुपए से भी और कुछ जुगाड़ से भी इसको काफ़ी हद तक आपसे मिनिमाइज़ कर सकते हो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे ये ऊबड़ खाबड़ पैच आ गया, अब आप सुनना ध्यान से, इंडिकेटर बंद कर देता हूँ। और ये पता नहीं लगेगा ये कहाँ से आ रही है, किस जगह से आ रही है। गाड़ी जरा से भी पुरानी हो जाए, मतलब 2-3 साल, और मारुति केस में तो आपको 1-1.5 साल में ही आपको हल्की हल्की नॉइज़ पता लगती रहेगी और ये नहीं मालूम पड़ेगा ये कहाँ से आ रही है। तो इसको बेसिकली रैटलिंग नॉइज़ बोलते हैं। तो मैं ये बताऊंगा ये आप कैसे ठीक कर सकते हो। जैसे ये ऊबड़ खाबड़ रास्ते आते हैं हल्के से, अगर आपकी वॉइस कम है, मतलब वॉल्यूम मगर नहीं चल रही है, गाने नहीं चल रहे हैं, तो आपको अनइवन नॉइज़ ये आती रहेगी। आप इससे परेशान हो जाओगे। कोई हो ना हो, मैं तो हो जाता हूँ काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग। फिर मैं हड़ मार के म्यूज़िक बजा लेता हूँ और आराम से सोचता हूँ कुछ आ ही नहीं रहा है। बट इसका एक सॉल्यूशन है, अगर आप इसको टाइम टाइम पे मेंटेन करते रहोगे तो ये ठीक हो जाएगा। मतलब इतना नहीं है कि अब मारुति का कबाड़ा ले लिया आपने, टीन का डब्बा ले लिया तो आवाज़ आएगी आएगी, ऐसा कुछ नहीं है। ये सही भी हो सकता है। और अगर प्लेन सरफेस वाला रास्ता आ जाता है, मतलब प्लेन अगर डाबर रोड आ जाती है एक जैसी, तो ये नॉइस आपको काफ़ी हद तक कम हो जाती है, काफ़ी हद तक। मतलब आपको ये नहीं लगेगा हाँ अब इतनी वॉइस नहीं है। बट जैसे भी थोड़ा भी ऊबड़ खाबड़ रास्ता आएगा ये फिर चालू हो जाएगी। जैसे कि ब्रेकर वगैरह हैं, इन पे आप अगर कोई बाहर से आवाज़ आ रही है सस्पेंशन वाइज, वो एक रैटलिंग नॉइज नहीं होती है, वो आपके सस्पेंशन में या शॉक एब्जॉर्बर में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो एक अलग मुद्दा है। उसको आप अपने मैकेनिक के पास जाइए और गाड़ी लिफ्ट करा के चेक कराइए, वो एक अलग प्रॉब्लम है। जो कार में केबिन से आवाज़ आती है, जो मतलब जिनका कोई इलाज नहीं है मतलब इस दुनिया में, मतलब खुद ही आपको चेक करना पड़ेगा। आप मैकेनिक से भी कह दोगे तो ये थोड़ा फॉर्मेलिटी करके छोड़ देगा, बट जो प्रॉपर आप ऑब्जर्व करोगे ना वो खुद ही कर पाओगे। लोगों को फिर सॉल्यूशन नहीं मिलता है, फिर लास्ट में लोग बेचारे अपने म्यूज़िक प्लेयर से ही सहारा होता है उनका, फिर लास्ट में म्यूज़िक प्लेयर अपना ऑन कर लेते हैं और फिर रैटलिंग नॉइज़ आए कुछ भी आए, कुछ आपके कानों में फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। बट अगर कहीं ऐसी जगह जा रहे हो यहाँ आप वॉइस नहीं चला सकते या गाना नहीं बजा सकते, तो उस चक्कर में, उस केस में आपको बहुत प्रॉब्लम होती है और पूरी गाड़ी खर्र खर्र करती रहती है। और आप किसी के साथ जा रहे हो तो एक गलत इंप्रेशन भी लगता है कि गाड़ी आपकी कबाड़ा हो गई है। कई ऐसे केस होते हैं कि हाँ ये लगता है कि हाँ गाड़ी यार पुरानी हो गई है, जबकि गाड़ी को 1-1.5 साल ही हुआ होता है। आई होप आपको सुनाई पड़ रही हो हल्की हल्की। मतलब कैमरे में माइक इतना सेंस नहीं कर पा रहा होगा, बट जो लोग डेली रूटीन में गाड़ी चलाते हैं उनको कहीं कहीं पता होगा कि ऐसा होता है। अब पता करते हैं ये आवाज़ आती कहाँ से है। कुछ पॉइंट्स होते हैं। सबसे पहले तो ये देखो आप कि आपकी गाड़ी में जैसे कोई प्लास्टिक का पार्ट हो या कोई मेटल का पार्ट हो, वो डायरेक्ट आपके किसी मतलब प्लास्टिक वाले हिस्से में या मेटल वाले हिस्से में, गाड़ी के हिस्से में वो टच नहीं हो रहा हो। जैसे कि सिक्के वगैरह होते हैं वो यहाँ पे रखे होते हैं, या ये हिल्ला हो, कुछ भी रखा हो आपकी गाड़ी में, चार्जर वगैरह, तो यहाँ पे कई बार कुछ डाल देते हैं हम लोग, तो वो भी एक अलग सी नॉइस आती है। उसको भी आप गलत समझोगे कि ये रैटलिंग नॉइस है। और प्लस आपका ये ग्लव बॉक्स है ना इसमें माइंड मत करना, ये सामान रखा है इसमें, इसमें कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए जो आपका डायरेक्ट, मतलब वो अगर होना चाहिए तो सॉफ्ट होना चाहिए, तो ये इसमें लगे ना। मतलब ऐसी कोई चीज़ ना हो जो हार्ड हो और वो हार्ड प्लास्टिक में लगे तो वो आवाज़ करेगी करेगी। जैसे कि इसमें नीचे डला है, जैसे कि ये है, अगर इस पे स्पेस मिलेगा तो इसमें लगेगा। ये टाइट होना चाहिए प्रॉपर, अगर टाइट होगा तो नहीं लगेगा। और ये बोतल, अगर बोतल आपकी खाली है तो वो भी कहीं ना कहीं आवाज़ करेगी। मेक श्योर ये करिए ये भरा होना चाहिए, अगर भरी होगी तो इतनी आवाज़ नहीं करेगी। आर्म रेस्ट भी देख लीजिए, इसमें अंदर कुछ हो तो ऐसा होना चाहिए कि जो प्रॉपर बजे ना, मतलब टाइट होना चाहिए जो कुछ भी हो, तो ये वॉइस नहीं आएगी आपकी। ये सीट भी आवाज़ करती है, अगर आप सीट को हिलाओगे तो इस सीट भी आवाज़ करेगी।
तो ये यहाँ पे ये होते हैं लॉक। लॉक क्या मतलब, पेच होते हैं, बोल्ट। ये मेक श्योर कर लो कि टाइट हो। अगर टाइट नहीं होंगे ना तो ये बजती रहेगी। मतलब समय समय पे इसका भी मेंटेनेंस ठीक रहना चाहिए, मतलब ग्रीसिंग वगैरह देख लो तो ये भी आवाज़ नहीं आएगी आपकी। पीछे वाले हिस्से में इतना कुछ खास नहीं होता है, तो पीछे वाले में नॉर्मल चीज़ें होती हैं, डोर वगैरह वो बताऊंगा अभी आपको। पीछे इतना कुछ खास नहीं है। और ये आपकी पार्शल ट्रे, ये भी आवाज़ करती है कभी कभार, तो ये भी आप देख लो प्रॉपर अपनी जगह पे बैठी है कि नहीं बैठी है, तो इससे ही बच सकते हो आप। अब सबसे मेन चीज़ मेन होती है जो इससे आती है सबसे ज़्यादा रैटलिंग नॉइज़, ये होती है रबड़। मतलब डोर रबड़ है, ये होती है और ये होती है। ये दोनों आपस में जब मिक्स हो जाती हैं, जब ये दोनों मर्ज होंगी, सिंक होंगी, उसके बाद आपकी गाड़ी में कोई पानी नहीं आता है अंदर। मतलब इस हिसाब से ये डिज़ाइन की जाती है कि इसमें यहाँ बीच में जगह होती है, तो इसमें ये रबड़ आपकी फंस जाती है। ओके, तो ये टाइम टू टाइम आपकी हार्ड हो जाती है, और जब हार्ड हो जाएगी तो ये दोनों रबड़ जब आपस में मिलेंगी और ये चलेगी तो ये आवाज़ करेगी। मेन दिक्कत यहीं से होती है, सबसे प्रॉब्लम ज़्यादा यही करता है। तो इसका मैं आपको अब तो ये बता दिया प्रॉब्लम कहाँ से आती है। अब मैं इसका बताऊँगा आपको सॉल्यूशन। इसका सॉल्यूशन क्या है, फ्री में भी ठीक हो सकता है और थोड़े बहुत रुपए भी खर्च हो सकते हैं आपके, वो जैसी आपकी पॉकेट अलाउ करे वो अपना आप देख लो। और कभी कभार इस लॉक से भी प्रॉब्लम आती है। ये लॉक अगर कट जाता है यहाँ पे, तो आप इसको खुलवा कर, इसको मतलब रोटेट करके, मतलब इसको उल्टा करके ये हिस्सा इधर कर दो, फिर ये कटी हुई चीज़ प्रॉपर हो जाती है। मतलब ये अभी कटा नहीं है, अभी तो नई गाड़ी है, मतलब 2-3 साल ही हुए हैं। अगर ज़्यादा पुरानी होती है तो ये इस केस में भी आपको ये चेंज करना पड़ता है। मतलब चेंज क्या है, इसको रोटेट कर दो, पीछे कर दो इसको। अब मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताने जा रहा हूँ। बेसिकली बाकी चीज़ें तो आपको खुद देखनी पड़ेंगी, कहाँ क्या रखा है, वो सॉल्यूशन तो मैं नहीं दे पाऊँगा, वो तो आपकी अपनी प्रॉब्लम है कि कहाँ क्या रखते हो वो आवाज़ आती है। बट जो नॉर्मल चीज़ें हैं जो आती रहती हैं, मतलब जो गाड़ी में आनी ही आनी है, उसका सॉल्यूशन बता रहा हूँ। ये जो रबड़ आपकी हार्ड हो जाती है, इसको सॉफ्ट करने का तरीका क्या है, आप इस पर कभी भी गलती से WD-40 मत डाल देना। वो WD-40 जो स्प्रे आता है ना, वो करने वाला, वो इसके लिए नहीं होता है। इसके लिए रबड़ वो और हार्ड कर देगा। उसके लिए आता है सिलिकॉन स्प्रे, आप चेक कर लेना किसी भी वेबसाइट पे, अमेज़ॉन वगैरह पे। तो इस पर वो नहीं डालना है आपको WD-40, इस पर आपको सिलिकॉन स्प्रे करना है चारों तरफ। मतलब चारों तरफ नहीं, पूरे यहाँ से। और आपकी अगर पॉकेट अलाउ करती है अच्छी तरीके से, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है इतना फाइनेंशियल, तो आप मेरे हिसाब से ये पूरी रबड़ ही 2-3 साल में चेंज करा दो। कोई ज़्यादा महंगी नहीं, कॉस्टली नहीं पड़ती मारुति की गाड़ी की। तो ये पूरी आप रबड़ चेंज करा दोगे तो 100% आपकी आवाज़ चली जाएगी। और अब बताने जा रहा हूँ आपको निःशुल्क वाला फार्मूला, मतलब जिसमें आपका 1 भी रुपया नहीं खर्च होगा। अगर घर पे आपके वो चीज़ होगी तो फ्री में आप ठीक कर लोगे। वो है ये आप सोच रहे होगे क्या है, ये जो हमारा जो कपड़े वाली मशीन होती है ना, हाँ, उसका ऑयल है। बेसिकली ये इतना मतलब गाढ़ा नहीं होता है, थोड़ा वैसा होता है पतला पतला, और लुब्रिकेंट भी इसमें अच्छा होता है। मतलब यहाँ आपका कोई इतना डस्ट भी नहीं आएगी। और ये अगर आप इस पर लगा दोगे ना थोड़ा थोड़ा, और इसको 2-3 घंटे के लिए आप छोड़ देना, मतलब सभी रबड़ पे लगा देना पूरा पूरा यहाँ पे, और ये प्रॉपर लग भी जाएगा। और उसको 2-3 घंटे के लिए आप छोड़ देना। आपकी जो भी ये रबड़ वगैरह है, 100% तो नहीं बोल सकता, लेकिन हाँ काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगी। मतलब आपके रुपए सारे बच जाएंगे इसमें। और फिर भी आपको 100% रियल चाहिए तो ये रबड़ के चेंज करने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। यू कैन फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम फॉर व्हीकल्स एंड कार रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।